आप भी हीरो जैसे बारिश में भीग के आते हो, फिर आपका हाल कुछ ऐसा हो जाता है। अगर ये सब आपको अवॉइड करना है तो सबसे पहले बाल्टी में गर्म पानी लीजिए। अब 10 से 15 मिनट के लिए इस गर्म पानी में आप आपके पाँव रखिए और थोड़ी ही देर में आपकी ठंड दूर हो जाएगी। नेक्स्ट है ये अजवाइन का पानी। लास्टली हमें कपालभाति की प्रैक्टिस करनी है। यहाँ पे हम फोर्सफुल एक्सहेलेशन करेंगे स्ट्रोक्स में। लंबी सांस लेनी है, सांस छोड़नी है एंड स्टार्ट। अगर आप रोज 40 to 50 स्ट्रोक्स दिन में सुबह और शाम कपालभाति करते हो तो आपका नाक आपको दिल से धन्यवाद करेगा।